एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब? सो गाइस, अभी हम लोग जा रहे हैं मंदिर, हाँ, कामाख्या माता के और बटुक भैरव के मंदिर जा रहे हैं गाइस। आप सब भी चलो। और एंजल रेडी हो गई है। हम लोग यहाँ पे घर से निकल रहे हैं गाइस। निकलते गाइस 8 बज गए थे सुबह के, और इतनी तेज़ धूप हो रही है गाइस। मुझे तो लग रहा है सबसे ज़्यादा गर्मी बनारसी में पड़ रही है। इतनी गर्मी पड़ रही है गाइस। कहीं पे ट्रांसफार्मर ब्लास्ट हो जा रहे हैं, मतलब ट्रांसफार्मर जल जा रहे हैं। फिर उसके बाद गाइस यहाँ पे मंदिर आ गए थे हम लोग। ये दो शॉप है गाइस मंदिर के बाहर। और एंजल गाइस फर्स्ट टाइम आई थी मंदिर हम लोग के साथ, और सोनू आते रहते हैं मंदिर गाइस। ये है कामाख्या माता का मंदिर गाइस। और आप सबको बता दूँ, हम लोग ने पहले दर्शन कर लिया था, फिर उसके बाद मैंने वीडियो शूट किया था। पहले अच्छे से मैंने दर्शन कर लिया, फिर उसके बाद वीडियो शूट किया था। मेरा दिमाग वीडियो में लगता है, इस वजह से। यहाँ पे हम लोग अब थोड़ी देर बैठे थे गाइस, फिर मैंने वीडियोस बनाए। और मंदिर गाइस हम लोग लास्ट सैटरडे को गए थे। यहाँ पे सोनू दिया जला रहे हैं गाइस। और एंजल उतरी नहीं रही थी गोदी से गाइस, तो मैंने हाथ लगा दिया था। और एंजल को पता नहीं क्या है गाइस, वो नीचे नहीं उतरती है। अगर किसी अनजान जगह जाती है, गोदी में एकदम चपक से जाती है। और यहाँ पे गाइस नारियल चढ़ाने के लिए अलग ये स्थान है। और फिर उसके बाद थोड़ी दूर पे गाइस, एकदम थोड़ी दूर पे, मतलब वहाँ पहले आप जाओ माता के, फिर आओ बटुक भैरव बाबा के दर्शन करने। तो हम लोग आ गए यहाँ पे। पूरा मंदिर है गाइस। और संडे को भी इतनी भीड़ होती है ना गाइस, क्या बताएं आपको। आज भीड़ नहीं थी। फिर उसके बाद गाइस यहाँ पे हम लोग दर्शन कर लिए थे अच्छे से। आप सब भी कर लो। और पूरा मंदिर आपको मैं दिखाती हूँ। और गाइस भैरव बाबा का मंदिर है, तो पूरे में डॉग लोग रहते हैं, आराम करते रहते हैं वो लोग अच्छे से। ये देखो एक इधर भी है। और गाइस जो शॉप है ना, वहाँ पे बिस्किट भी मिलते हैं कि आप जाओ तो ले लो, और सारे डॉगी लोग को दे सकते हो। हम लोग दर्शन कर चुके थे गाइस, तब मैं फिर बाद में वीडियो बनाती हूँ। यहाँ पे ये मंदिर है गाइस। यहाँ पे हाथ धोने के लिए नल है, क्या नाम, चापाकल है गाइस, मतलब हैंड पाइप। और उधर से गाइस सब लोग दर्शन करते हैं और इस तरफ से निकलते हैं, इस द्वार से। सो गाइस आज का व्लॉग मैं यहीं एंड करती हूँ। आपसे मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में। और गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, एंड प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड कमेंट गाइस। और प्लीज़ सपोर्ट माय चैनल गाइस। बाय बाय।